भाई ये जो आवाज़ आ रहा था ना इसमें स्टार्टिंग का आवाज़, वो भाई अगर किसी के पास और आ रहा है ना भाई, वो चेक करवा लेना पहले दिक्कत कहाँ पर है। मैं भाई पूरा इंजन उस साइड खुलवाया, इस साइड भी इंजन खुलवाया, उसमें दिक्कत कहीं नहीं है भाई। मैग्नेट में कहीं कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत भाई मोटर में आ रहा है। मोटर में तो मतलब आवाज़ आ रहा था ना, पहले वीडियो डाला था, वो मोटर का आवाज़ है भाई। अगर जब मोटर खोल के इसको ऑन करते हैं ना तब आवाज़ सिंपल आता है, जब बाइक में फिट करके ऑन करते तब आवाज़ आता है। मोटर का प्रॉब्लम है, पता चल गया, मोटर चेंज करना पड़ेगा। यार किसी का प्रॉब्लम आ रहा है ना भाई, गाड़ी को आवाज़ आ रहा है ना, तो भाई मोटर चेक करवाना। मोटर में ही दिक्कत है भाई, मेरा भी मोटर में ही दिक्कत है। मैं अपना मोटर अब कुछ दिनों में चेंज करवा लूँगा भाई, उसका भी मैं वीडियो को डालूँगा।